अस्सलामुअलैकुम मरगरिया दा तो तमोचा तैयार है हाय पड़ा चिनोर वाला ग्लॉक 26 फोर्थ जनरेशन ऑस्ट्रिया मैड वाला सही था दयो नज़ीर उगुरा हर यो शे बिल्कुल दे जनवन वनी टिकार पकी छेना वाला लगे दला सही था ओरिजिनल टिकार दा पकी दवा मैगजीनू ने दी दा यो स्तर मैगजीन दा यो पकी वडू के मैगजीन है क्रोम पकी फुल क्रोम शवे था डबल क्रोम जर्मनी वाला दा तयो नज़ीर उगुरा सही वाला